Hello everyone. I hope you all are safe and healthy. Today we are continuing with our session for chapter number 2, Indicators of Growth and Development, 12th Commerce Economics Gujarat Board. We have already uploaded 3 different parts for this particular chapter. Let's revise it. In the first part, we have discussed what is economic growth, what are its limitations, and few definitions of economic growth we have already discussed. In the same part, we have also discussed what is economic development, their definitions, different characteristics of economic development, and the limitation of the concept economic development. After, by ending with the difference, we have also understood what is the difference between the growth and the development in that particular part. Now, by end of it, we have started with a new part which consists of 4 different indicators of growth. So basically, your economic development and economic growth is divided into 4 different indicators. With the help of that, you can measure everything. So what are that 4 different indicators? First one, that is growth rate of national income. Second, that is your growth rate of per capita income. Third one, that is your PQLI, physical quality of life index. And fourth one is your human development index. In part number 2, we have discussed the growth rate of national income with its tabular expression and its limitations. In the same part, we have also discussed the growth rate of per capita income with its table expression and its limitations. So, till second part, we have discussed these 2 different factors. Now, when we have started with the third part, we have discussed the most important question for this particular chapter, that is improvement in quality of life and PQLI, that means physical quality of life index. The whole part was covered in this single topic. So now we are starting with the fourth part, which is the last one for this particular chapter. And in this part, we are going to discuss Human Development Index, HDI, which was the 4th indicator of growth and development. So, without wasting our time, let's just jump to this particular topic, point number 4, Human Development Index, HDI. Now, what is HDI? The full form of HDI is Human Development Index. This parameter is used to find the actual growth and actual development of the country. So, who has started this HDI in the whole world? So, UNDP, United Nations Development Program, has presented the concept of HDR, Human Development Reporting. So, this concept was started from the year of 1990s. So, from which year it has started? It has started from the year 1990s, and this concept was given by UNDP, United Nations Development Program. They have presented the Human Development Report, HDR. Okay. Then, what were actually presented in that particular report? So, we are understanding everything on the basis of economic aspects. Okay. But this concept has included the things which are non-economic in nature. It means, we have only analyzed the things which are only economic in nature, but we haven't analyzed anything which are non-economic perspective. So we have tried to include that in particular this report. Okay. So this report is developed by United Nations Development Program, UNDP, presented as a Human Development Report, HDR, in the year 1990s. Okay. Next. So what are the determinants to find out the actual Human Development Index? So, first one, that is life expectancy. Okay. Then second is knowledge. Knowledge, that means literacy or education.
And third one is good standard of living. So there are three different determinants for calculation of human development index. Okay, let's start with the first one, what is called as life expectancy. So if a people get birth and for how many years he is going to stay on this particular earth, that is considered as a life expectancy. So what is the expected numbers of years a person will live on the time of birth of the population of a country determines the value. This value is determined by which way? For example, if I have born in the year 1992, then for how many long years I am going to survive on this earth? So that is called as my life expectancy. Now, when we calculate the life expectancy of everyone, we have to make it an average. So what we will do? We will calculate the average numbers of years people are going to stay on this earth. So what is the average life expectancy of India? We have already discussed that in the third part. Our India's life expectancy is 68 years. That means if someone is going to get birth in our country, then at least for 68 years he is going to survive. As per the data, it is also possible that he is not going to survive for more than 13 years or 30 years or 40 years. But this is the general view which was given. So this is the first one which will show as a determinant of human development index. So if any of the country has a life expectancy of less than 50 years, then that country's health is deficient in nature. What does it mean? The healthcare services in that particular country is not good at all. But if someone is surviving, or what is our life expectancy is more than 50 years, then ultimately we are able to survive for more than these years. So what is called as life expectancy? Understand it in very simple manner. अगर एक आदमी ने जन्म लिया है तो अगर वो 50 साल से कम जीता है तो उसे क्या बोला जाएगा? डेफिशिएंट इन हेल्थ, उसकी वहां की वो कंट्री की एक्चुअल हेल्थ केयर सर्विसेज अच्छी नहीं है। पर अगर वो आदमी 50 साल से ज्यादा जी रहा है तो उस कंट्री की लाइफ एक्सपेक्टेंसी अच्छी है, और ये अच्छी चीज शो होगी इन अ एचडीआई रिपोर्ट। पता चला? नेक्स्ट वन, दैट इज योर नॉलेज। Knowledge are taken in two sense. One, that is your literacy, that means how many numbers of people are literate in the country, and the educations. Okay, so what are the expected number of years of schooling? How many years you are going to stay in the schools? मतलब कि अगर आप schooling start करते हो तो आप कितने साल तक continue करोगे? आप 15 साल तक कर रहे हो, आप 25 साल तक schooling कर रहे हो, आप 12 साल तक कर रहे हो, आप 5th स्टैंडर्ड तक कर रहे हो, तो इसे कहा जाएगा योर एजुकेशन। ओके, नाउ टू नो द एक्चुअल क्वांटम ऑफ नॉलेज अबाउट द एडल्ट लिटरेसी इन परसेंटेज इज कैलकुलेटेड। व्हाट वी विल डू, इंडिया हैज, इवन इंडिया हैज सम परसेंटेज ऑफ लिटरेसी दैट इज स्पेसिफिक इन नेचर। सो एवरी 10 इयर्स वी आर गोइंग टू मेजर व्हाट इज द एक्चुअल लिटरेसी रेट इन द कंट्री। ऑन व्हिच टाइम वी आर गोइंग टू कैलकुलेट दैट? When we are calculating or when we are collecting the data of census. Okay, so every 10 years the collection of data work is going to be given to the government. So previously it was done in the year 2011, and now ultimately it is going to be happen in the year 2021. So all the collection of data is going to be happen in the year of 2021. So first, what we will do? We will take the percentage of people who are studied or who had completed their study. मतलब किन लोगों ने कितना education लिया है और education का rate India में कितना है, वो इसमें देखा जाएगा. Then it has two different aspects. One, that is numbers of years of schooling. मतलब वो अगर एक admission लेता है कोई एक school में, तो वो कितने साल तक schooling करेगा? ये पहली चीज होगी. सेकेंड इज एक्सपेक्टेड नंबर्स ऑफ इयर्स ऑफ स्कूलिंग।
मतलब अगर उसने एडमिशन ले लिया तो वो कितने टाइम तक एक्सपेक्टेड है कि वो कंटिन्यू करेगा? वो 10th तक करेगा, 12th तक करेगा, वो अपनी बैचलर्स डिग्री करेगा, मास्टर डिग्री करेगा, या तो फिर पीएचडी करेगा। तो ये भी हम ढूंढेंगे इसमें। सो द अल्टीमेट गैप बिटवीन दिस टू, सो अल्टीमेटली द एक्सपेक्टेड ईयर्स माइनस द नंबर्स एक्चुअली ही इज डूइंग, वी विल फाइंड आउट देयर डिराइव वैल्यूज। सो इससे हमें क्या आ जाएगा, एक आपको स्टैंडर्ड वैल्यू मिल गया और उसमें आपसे आपको क्या माइनस करना है, एक्चुअल वैल्यू माइनस करना है। तो स्टैंडर्ड में से एक्चुअल आप माइनस कर दो, क्या आपको मिल जाएगा वेरियंस, तो वो वेरियंस का आप यूज करोगे एचडीआई के कैलकुलेशन में। इट मींस अगर हमने डिसाइड किया था द एक्सपेक्टेड नंबर्स ऑफ स्कूलिंग इज 15 इयर्स, कि एक आदमी अगर स्कूलिंग स्टार्ट करेगा तो वो 15 साल तक स्कूलिंग करेगा, पर अगर एवरेज होके निकल रहा है कि 12 साल किया है, तो 3 इज द वेरियंस, 3 मतलब 15 माइनस 12 इज इक्वल टू 3, तो 3 इज योर वेरियंस, और वो वेरियंस जो होगा वो दिखा जाएगा इन अ नेगेटिव इम्पैक्ट, क्योंकि क्या हुआ, आपका जो एक्सपेक्टेशन था वो फुलफिल नहीं हुआ। ओके, सो दैट वॉज द सेकेंड पॉइंट। नाउ द थर्ड वन, दैट इज योर गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। नाउ वॉट इज कॉल्ड एज गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, इफ यू आर गेटिंग द फैसिलिटी ऑफ प्योर ड्रिंकिंग वाटर, मेडिकल सर्विसेज, सैनिटाइजेशन प्रोसेस इज गुड, इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट इज लेसर, ओके, देन माल न्यूट्रिशन बिटवीन द चिल्ड्रन इज लोअर, पर कैपिटा कैलोरीज अवेलेबिलिटी पर डे इज गुड, मोर्टैलिटी रेट ऑफ इन्फेंट बिलो द 5 इयर्स और एज, दैट मीन्स वेदर दे आर हाउ मेनी इयर्स दे आर गोइंग टू स्टे, एवरीथिंग इज गोइंग टू बी मेजर्ड इन दिस पर्टिकुलर पॉइंट। And on that basis, what we are calculating? We are calculating PPP, that is called as purchasing power parity. That will be considered when we are calculating good standard of living. तो इसको सीधे से समझे कि अगर आप standard of living calculate करते हैं तो उसमें आप कौन कौन सी चीजें calculate करोगे। तो first one क्या आ जाएगा, आपको pure drinking water मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, मतलब अच्छा पानी पीने के लिए मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। कई ऐसी जगह है जहां पे अच्छा पानी पीने को नहीं मिल रहा, तो ये यहाँ पे गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग नहीं होगा। देन सेकंड वन इज योर मेडिकल सर्विसेज। आप जहां पे भी रह रहे हो, कोई भी जगह पे आप स्टे कर रहे हो, तो उसके आसपास की मेडिकल सर्विसेज कैसी है, ओके, तो वो चीज भी डिपेंड करेगी। दैट मीन्स हेल्थ फैसिलिटीज अच्छी है कि नहीं है। हाउ मेनी डॉक्टर्स आर देयर कंपेयर टू द पेशेंट्स, अगर 100 पेशेंट है तो उसके सामने कितने नंबर्स ऑफ डॉक्टर्स है, वो इसमें देखा जाएगा। देन नेक्स्ट वन, दैट इज गुड सैनिटाइजेशन। सो व्हाट इज कॉल्ड एज सैनिटेशन, तो इसमें देखा जाएगा कि ड्रेनेज फैसिलिटी अच्छी है कि नहीं, ओके, और सैनिटाइज थिंग्स मिल रही है कि नहीं मिल रही। देन नेक्स्ट वन, दैट इज इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट। नाउ व्हाट इज कॉल्ड एज इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट, प्रीवियसली वी हैव डिस्कस्ड दिस पर्टिकुलर थिंग इन थर्ड पार्ट, ओके, अगर नहीं देखा है तो जाके देखो, थर्ड पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, वो 100% बोर्ड में पूछा जाएगा। आई रिक्वेस्ट एवरीवन टू प्लीज वॉच पार्ट नंबर 3। नाउ व्हाट इज इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट, तो इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट मतलब क्या, कि अगर 1000 बच्चों का जन्म हो रहा है तो उसके अंदर से हाउ मेनी, मतलब उसमें से कितने की डेथ होती है। इन्फेंट मतलब चाइल्ड, मोर्टैलिटी मीन्स फॉर हाउ मेनी इयर्स ही इज गोइंग टू स्टे ऑन अर्थ। तो 1000 में से 1 साल के अंदर कितने लोगों की डेथ हुई, तो उसका एक परसेंटेज निकला जाएगा। अगर वो परसेंटेज प्रीवियस ईयर के कंपेयर में ज्यादा है, दैट मीन्स सर्विसेज आर नॉट गुड। अगर वो प्रीवियस ईयर के हिसाब से थोड़ा कम है, तो उससे ये आपको पता चल जाएगा दैट हेल्थ सर्विसेज इन दिस पर्टिकुलर रीजियन और कंट्री इज इम्प्रूविंग। सो दैट इज कॉल्ड एज गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। अंडरस्टूड? नेक्स्ट वन, द माल न्यूट्रिशन चिल्ड्रन, देन द पर कैपिटा कैलोरी अवेलेबिलिटी पर डे। अगर कोई बच्चा है तो उसको कितना पर कैपिटा कैलोरी मिल रही है। जैसे कि बोला जाता है कि गरीब किसको कहा जाएगा, मतलब हु विल बी कंसिडर एज अ पुअर, तो उसके अंदर स्टैंडर्ड क्या है, हम कैलोरी के बेसिस पर डिसाइड करते हैं। इफ समवन इज स्टेइंग इन अ सिटी एरिया, दैट मीन्स इन अ अर्बन एरिया, ही शुड कंज्यूम मिनिमम 2100 कैलोरीज पर डे। And if he stays or if he works in a rural area, then he must consume 2400 units of calories. Okay?
तो ये बोला जाता है अगर कैलोरीज उतनी नहीं मिल रही देन स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इज नॉट गुड. नेक्स्ट वन दैट इज योर मोर्टेलिटी रेट ऑफ इन्फेंट बिलो द एज ऑफ 5. जैसे कि हम इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट दिखा था इसके अंदर सेम है, अगर 5 साल का बच्चा हो गया तो 5 से कम के जो बच्चे हैं उसमें डेथ रेट क्या है 1 साल के अंदर और 1000 पे, वो भी ढूंढा जाएगा, प्रीवियस से कंपेयर किया जाएगा, देन वी विल कंपेयर इट और उसके हिसाब से हमें पता चलेगा कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा हुआ कि नहीं हुआ. देन द नेक्स्ट वन दैट इज इनकम इंडेक्स इज दैट इन विच द पर कैपिटा ग्रॉस नेशनल इनकम इज मेजर्ड. अब हमें क्या करना है, हम ग्रॉस नेशनल इनकम को फाइंड आउट करेंगे जो हमारा सेकेंड पॉइंट फर्स्ट पॉइंट था इंडिकेटर्स ऑफ ग्रोथ. पूरा नेशनल इनकम काउंट किया जाएगा. ओके तो नेशनल इनकम काउंट करेंगे उसके हिसाब से पर कैपिटा इनकम भी ढूंढेंगे. तो ये सारी चीजें इसमें इंक्लूड हो गई. तो आप सोचो कि ये जो कंसेप्ट है उसमें फर्स्ट और सेकेंड कंसेप्ट दोनों आ गया तो ये अच्छी चीज है ना. तो वॉट वी नीड टू फॉलो दिस काइंड ऑफ इंडेक्सेस फॉर कैलकुलेशन ऑफ अवर एक्चुअल इकोनॉमिक एंड डेवलपमेंट ग्रोथ इन द कंट्री. ओके सो दीज आर द डिटरमिनेंट्स ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स. नाउ देर आर सम इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ HDI विच यू नीड टू रिमेंबर. फर्स्ट वन दैट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ HDI इज 1 विच इज द ऑन द बेसिस ऑफ 3 डिफरेंट स्टैंडर्ड्स. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस 3 डिफरेंट स्टैंडर्ड, वन दैट इज लाइफ एक्सपेक्टेंसी, सेकेंड इज नॉलेज एंड थर्ड वन इज योर गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. हमने ये तीनों देख लिए तो ये तीनों के बेसिस पे वैल्यू डिराइव होगी. अगर ये वैल्यू 1 के नियर बाय है देन योर रैंकिंग इज गुड, आप अच्छी रैंक पे आ जाओगे. पर इफ योर रेंज इज बिटवीन और लेस देन 1 देन आपकी रैंकिंग अच्छी नहीं आएगी. सो द वैल्यू ऑफ HDI रेंज इज बिटवीन 0 to 1. मतलब ये जो पूरी रैंक आएगी वो कितने में आएगी, 0 to 1 की रेंज में आएगी, उसके बेसिस पे आपको रैंकिंग मिल जाएगी. देन द कंट्री हुज HDI इज क्लोजर टू 1, जिसका HDI क्लोजर हुआ 1 के पास, इट विल बी कंसिडर्ड एज अ मोर डेवलप्ड कंट्री. क्यों? क्योंकि वो सारे तीनों के तीनों डिटरमिनेंट्स फुलफिल कर रही होगी तभी वो 1 के आसपास आ सकती है. सो ही विल गेट द गुड रैंकिंग्स. बट इफ सम कंट्री इज गेटिंग लेस देन 1 और नियर बाय 0 वैल्यू देन देयर रैंकिंग विल बी लोअर. तो ये भी कंपेयर किया जाएगा. ओके तो अगर आप 0 के नजदीक में हो तो आपकी रैंकिंग अच्छी नहीं है तो यू आर नॉट गोइंग टू गेट और यू आर नॉट कंसिडर एज अ गुड रैंकिंग इन HDI इंडेक्स. बट इफ यू आर गेटिंग अ स्कोर ऑफ नियर बाय वन दैट मीन्स 0.95 और 94, देन इट इज कंसिडर एज अ गुड रैंकिंग ऑफ दैट पर्टिकुलर कंट्री. ओके सो वी हैव अ डेटा ऑफ 2014. तो उसमें आपको याद क्या क्या रखना है वो देख लो. नॉर्वे रैंक्ड द नंबर 1 कंट्री. नॉर्वे का स्कोर क्या था, 0.944 वॉज द HDI इंडेक्स. तो टोटल पार्टिसिपेंट्स कितने थे, 188 कंट्रीज थे, उसमें सबसे पहले नंबर पे कौन आ गया, नॉर्वे आ गया और उसका HDI इंडेक्स कितना था, 0.944. ओके नाउ सेम वे द HDI इंडेक्स ऑफ इंडिया, व्हाट वाज द इंडियाज HDI, तो वी आर स्कोर्ड 0.609, याद रहेगा 0.609 एंड वी गॉट विच रैंक, वी गॉट 130th रैंक. 188 जो नंबर ऑफ कंट्रीज थी उसमें से हमारा 130वां नंबर आया. कितने स्कोर पे, 0.609 स्कोर पे. और ऐसी कौन सी कंट्री थी जिसका लोवेस्ट था, सो नाइजर इन द कंट्री कॉन्टिनेंट ऑफ अफ्रीका. अफ्रीका के अंदर एक कंट्री थी, नाइजर नाम था. कौन सा नाम था, नाइजर, विच हैज स्कोर 0.348, ऑलमोस्ट लाइक 0.34. ओके सो अल्टीमेटली दे गॉट दी लास्ट रैंक दैट मीन्स 188 रैंक. तो आपको ये तीन याद रखने हैं, कौन से, फर्स्ट वन वॉज नॉर्वे विथ अ स्कोर ऑफ 0.944, सेकेंड को तो नहीं है, हमें अपना इंडिया का याद रखना है, वी स्कोर 130th रैंक विथ अ स्कोर ऑफ 0.609. एंड विच कंट्री स्कोर द लिस्ट वन, दैट इज नाइजर इन द कॉन्टिनेंट अफ्रीका, स्कोर 0.348 एंड विथ दैट दे आर दी 188th कंट्री. ओके सो यू हैव टू रिमेंबर लाइक दिस. सो अगेन वन क्वेश्चन कैन बी आस्क, इन द ईयर 2014 हाउ मेनी कंट्रीज हैव पार्टिसिपेटेड इन द रैंकिंग ऑफ HDI, देन योर आंसर विल बी 188 कंट्रीज. पता चला. नेक्स्ट वन,
व्हाट आर द इम्पोर्टेंस ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। अब इसका इम्पोर्टेंस क्या होगा, हमने तो ये बना दिया तो ये कब काम लगेगा। तो देखो इसका इम्पोर्टेंस ये 6 पॉइंट्स है। फर्स्ट वन दैट इज HDI गिव्स यू द टोटल इकोनॉमिक फैक्टर बट ऑल्सो इंक्लूड्स, मतलब ये क्या है कि इसके अंदर सिर्फ हम इकोनॉमिक फैक्टर्स नहीं देखते, हम सोशल फैक्टर को भी इंक्लूड करते हैं। सोशल फैक्टर मतलब कौन सा वाला, सिंपल सी मतलब स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। अगर आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहा है तो आप HDI में आगे चले जाओगे। ओके, सो इन दिस पर्टिकुलर इंडेक्स वी आर कैलकुलेटिंग इकोनॉमिक फैक्टर एज वेल एज नॉन इकोनॉमिक। नॉन इकोनॉमिक दैट मीन्स सम ऑफ द सोशल फैक्टर्स फॉर लाइक एजुकेशन एंड हेल्थ, वी आर कंसिडरिंग दिस 2 पॉइंट्स। ओके, देन द सेकेंड वन दैट इज HDI इंडिकेट्स द पॉलिसी विच मेक्स दैट इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज अ टूल बट अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव इज ह्यूमन वेलफेयर। हमने ये समझ लिया और हमने ये सोच लिया कि हम क्या करेंगे, वी आर ओनली सीइंग द इकोनॉमिक प्रोग्रेस, बट एक्चुअली वो नहीं है, हमें तो अल्टीमेटली ह्यूमन डेवलपमेंट करना है। तो ये ह्यूमन वेलफेयर के लिए ये कंसेप्ट सबसे सही है। देन व्हाट इज कॉल्ड एज ट्रू प्रोग्रेस, सो द कैलकुलेशन ऑफ इकोनॉमिक प्रोग्रेस प्लस सोशल प्रोग्रेस विल बी कंसिडर एज अ ट्रू प्रोग्रेस। ओके, फोर्थ वन HDI इज अ फंक्शनल। व्हाट इज कॉल्ड एज फंक्शनल, when there is a rise in ranking it indicates that health is good, education is good, standard of living is good, so this is functional in nature। agar badh raha hai matlab ye cheez show kar rahi hai ki ye acha kaam chal raha hai isme, pata chala। next one point number 5, developing countries will get more ideas from this। okay, and maximum now developed country are using this kind of approach, why, because the government will get the directions in which they are not compensating। अगर तीन factors है, तीन में से किसी एक में अगर आपका score अच्छा नहीं आ रहा तो next year उस पर focus करो, उसमें अच्छा score लाने का try करो, तो आपका ultimately HDI index बढ़ जाएगा। तो ये चीज इसमें आई, पता चला। next one, it is progressive approach in nature। why it is progressive, when there is increase we are going to see the actual score is increasing, so that's why it is progressive in nature। Now again, the coin has two sides, so let's see the second side, limitation। The first limitation is only this social three of the social indicators we are using for calculation of HDI, we are only using three of them, so that is the first limitation। इसमें तीन ही indicator है, तीन ही services है जिनका total हम करेंगे, तो ये तो पहला limitation हो गया। Second one, that is all three indicators are given the equal weightage। हमने क्या किया, तीनों को equal weightage दे दिया, but it is very difficult when we are merging them together। हम क्या करेंगे, finally total तो एक ही कर देंगे और एक equal weightage मिल जाएगा। तो ये सब चीज जब मिलेगी तो हम जो total मिलेगा उसमें हमें पता नहीं चलेगा कि सबसे अच्छा score किसमें है, सबसे कम score किसमें है, तो ये भी एक problem है। Third one, that is HDI is not an absolute expression because it's a relative progress। जो कंट्री का अगर HDI अच्छा है तो नेक्स्ट ईयर उसको उससे ज्यादा करना हो तो उसको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी, बिकॉज दे हैव अटेन अ स्टैंडर्ड। फॉर एग्जांपल नॉर्वे हैज अ HDI इंडेक्स ऑफ 0.944, अगर उसको उससे ज्यादा करना है तो उसको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। बट द कंट्री लाइक दैट वी हैव सीन दिस कंट्री नाइजर विच हैज अ स्कोर ऑफ 0.348, तो उसको तो ज्यादा मेहनत करनी नहीं है, जो फोकल एरिया है उसमें थोड़ा थोड़ा काम कर लोगे तो उसका इंडेक्स तो बढ़ जाएगा। तो ये एक्चुअली ये एक इश्यू है। सो दिस थ्री आर द लिमिटेशंस। सो वी हैव डिस्कस्ड 4 डिफरेंट इंडिकेटर्स ऑफ ग्रोथ। आफ्टर सीइंग द लिमिटेशंस देयर आर फ्यू डिफरेंट इंडेक्सेस व्हिच आर आल्सो कैन बी यूज्ड। वन इज GDI, दैट इज जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स। व्हाट डज इट मीन जेंडर, दैट मीन्स मेल और फीमेल। What is the improvement in the male fertility? What is the improvement in the female fertility? That we are going to measure. Then TAI. TAI stands for Technological Achievement Index. What is the technological achievement your country have made? Next one, that is Human HPI, Human Poverty Index. इसमें क्या किया जाएगा? आपका poverty index अगर बढ़ रहा है तो उसे कम करने का try करो। And last one, that is your Human Consumer Index, where you are understanding
what amount of things which are consumed by the consumer, okay, and you are comparing that data. So we have discussed everything related with this chapter, starting with the economic growth, economic development, their difference. Then we have seen different four indicators. First one was growth rate of national income. Second, growth rate of per capita income. Third one was improvement in quality of life and PQLI. Okay, PQLI means physical quality of life index. And the fourth one, in this particular session, we have discussed human development index, HDI. So almost we have covered everything. So I hope you don't have any kind of doubts in this particular chapter. But if you have any, please mention that in comment section. Agar aapko koi bhi doubt hai, comment kar do. Main uske related ek video bana dunga. Okay. But as there is a request from some of the students, please record your video in Hindi as well. So maine kya kiya? मैं इंग्लिश का भी यूज कर रहा हूँ और हिंदी का भी कर रहा हूँ. तो जो स्टूडेंट्स इंग्लिश मीडियम के हैं उनको फ्लुएंट इंग्लिश में अगर चाहिए तो उसको भी मिल जाएगा. अगर आपको कोई कंसेप्चुअल क्लैरिटी नहीं हो रही तो आपको हिंदी में बोलूंगा तो पता चल जाएगा. तो ये पैटर्न मैंने थोड़ा चेंज किया है एज पर योर रिक्वेस्ट. ओके, सो बाय एंडिंग दिस सेशन प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू द चैनल कॉमर्स बाय प्रतीक मजमूदार वेयर आई एम अपलोडिंग द वीडियोज रिलेटेड विद द अकाउंटेंसी एंड इकोनॉमिक्स फॉर स्टैंडर्ड 11 एंड 12 Gujarat board. Okay, any doubt, any query, please mention that in comment section. Share it to the maximum people who are studying in 11th and 12th commerce. Okay, press the bell icon to get notified when I'm uploading any new videos. That's all for today. Thank you so much. Jai Hind, Jai Bharat.